अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त शाहनवाज आफी के अपने YouTube चैनल यूनानी ज्ञान से। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं जहां भी होंगे बाखिरत होंगे और हमारी बताई दवाई से जरूर फायदा उठा रहे होंगे। आज बात करेंगे दोस्तों बलगम के बारे में। कफ जिन लोगों को आता है, बलगम की शिकायत है, बहुत ज्यादा बलगम आता है। गर्मी के मौसम में भी ये शिकायत रहती है लोगों को, सर्दी में ज्यादा बढ़ जाती है और इसमें कई तरह की दिक्कतें हैं। बार बार आपको थूकना पड़ता है और बलगम में नहीं रुकता है। कई बार कई लोगों को तो ये होता है कि हमने कहा भाई टीबी की, कई लोगों को हम कहते हैं कि टीबी का टेस्ट करा लो, तो उनको टीबी भी नहीं होती है। जब वो अपना एक्सरे कराते हैं तो उनको टीबी नहीं आती है। कई लोग तो टीबी का पूरा कोर्स कर चुके हैं लेकिन बलगम उनका नहीं रुक रहा है। तो बलगम के लिए कितनी शानदार दवाई आपको दोस्तों बताने वाले हैं कि बलगम बिल्कुल आपका खत्म हो जाए, बिल्कुल आपको बलगम की शिकायत ना रहे और ये बलगम सारा जो है फेफड़ों पर जो जमा रहता है उससे दिक्कत रहती है बहुत, वो निकल जाए। तो जानेंगे दोस्तों इसके बारे में सब कुछ। तो सबसे पहले दोस्तों 4 चीजें मेरे पास हैं जो बलगम के लिए इस्तेमाल की जाती है, बहुत शानदार दवाई है। सबसे पहली चीज है दोस्तों शरबत इक्सीर सवाल, और इसके बारे में मैंने पहले से रिव्यू किया हुआ है, देख सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों आपने इक्सीर सवाल लेनी है। और दूसरी चीज दोस्तों मैं बताऊंगा आपको लव जैकुन नफ्स हमदर्द का है मेरे पास में, कुछ महंगा नहीं है, 54 रुपए में मिल जाता है। ठीक है, और तीसरी चीज दोस्तों जो मेरे पास में है वो है सीतोपलादी बैद्यनाथ का। इसके बारे में वीडियो नहीं बनाया, आगे मैं बना दूंगा अगर सिंगल में जरूरत पड़ेगी। और 2 चीजें मेरे पास में है इस टाइम, ये इस लिफाफे के अंदर है। इसमें है दोस्तों कतीरा यानी गोंद कतीरा का पाउडर मैंने बनाया हुआ है और मुलेठी का पाउडर इसमें मैंने लिया हुआ है, दोनों को बराबर मात्रा में लिया गया है। ठीक है, आप ले सकते हैं, पंसार स्टोर से बासानी सारी दवाइयां मिल जाएंगी। बात करते हैं इस्तेमाल कैसे करना है। सीतोपलादी चूर्ण और मुलेठी और गोंद कतीरा तीनों को मिला लेना है एक जगह, ये भी इसमें मिलाना है। ठीक है, मिलाने के बाद में पाउडर फॉर्म में है, सारे एक जगह मिक्स हो जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये जो पाउडर बनेगा इसको आपने जो सफूक बनेगा इसको आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम में, खाना खाने से आधा घंटे बाद में गर्म पानी के साथ में लेना है। ठीक है भाई, और इसकी बात करूं तो आपने इसको एक टाइम लेना है दोस्तों। 10 ग्राम ले सकते हैं, 8 से 10 ग्राम तक ले सकते हैं सुबह में नाश्ते के बाद में। ठीक है, और ये आपने शाम में लेना है। ठीक है, ये 10 ml तक आप ले सकते हैं शाम में गर्म पानी के साथ में। सारी दवाइयां गर्म पानी के साथ में इस्तेमाल की जाएंगी। कितना भी पुराना बलगम है, काफी सालों से आपको चला रही है, दिक्कत ठीक नहीं हो रही है, काफी दवाइयां खा चुके हैं एलोपैथिक या किसी भी एलोपैथी की, तो वो इसे इस्तेमाल करके देखें, जरूर फायदा इंशाल्लाह मिलेगा। परहेज के बारे में बता दूं जरूर, जो इस तरह की जो लोग हैं उनको चावल ज्यादा इस्तेमाल नहीं करना है, यानी उबला हुआ चावल ज्यादा इस्तेमाल नहीं करना। और जो तेल में जो चावल बनाए जाते हैं, बिरयानी वगैरह जिस तरह के जो बनाए जाते हैं, वो इस्तेमाल ज्यादा नहीं करनी। तेल की चीजें ज्यादा इस्तेमाल नहीं करनी, तेल घी का ज्यादा इस्तेमाल नहीं करना है। घी तेल की जो चीजें ब्रेड पकौड़ा समोसा कुछ भी हो वो इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। ठीक है, ठंडी चीजों से परहेज करना है, खटाई बिल्कुल नहीं खानी है, खट्टी चीजें इस्तेमाल नहीं, जैसे कि मैंने बताया ठंडी चीजें, खट्टी चीजें और ये इस तरह की चीजें इस्तेमाल नहीं करनी, बादी चीजें ज्यादा नहीं खानी है। ठीक है, और बस यही इसका परहेज है दोस्तों, कोई दिक्कत की बात नहीं। गर्म पानी से दवाई लेनी है, मैंने बता दिया है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों एक छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा दोस्तों तो हमारे वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और लोग भी फायदा उठाएं, इसलिए शेयर भी कीजिएगा। नई वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई सुझाव हमसे लेना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। व्हाट्सएप नंबर दिया, आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। किसी दवाई के बारे में जानना चाहते हैं जो हमारे चैनल पर मौजूद नहीं है, आप हमें कमेंट कर सकते हैं किसी भी वीडियो पर, हम उस पर जल्दी वीडियो बनाने की कोशिश